हेलो गाइस, यहाँ पर देखो ये है तोशिबा का 2 TB का हार्ड डिस्क है। यहाँ पर देखो इसका जो मॉडल है PC P300, ठीक है। इसका प्रॉब्लम हुआ है, इसका ड्राम का प्रॉब्लम हुआ है, इसका ड्राम स्थिर नहीं होता है। तो मैं आपको ये बताऊंगी। तो 2 TB का जो हार्ड डिस्क होता है तोशिबा, उसके अंदर कितने प्लेट होता है, ठीक है ना। उसके अंदर यहाँ पर देखो 2 प्लेट होता है, ठीक है ना। 2 प्लेट है। मैं फ्लैश ऑन कर दूँ। यहाँ पर देखो उसके अंदर 2 प्लेट है, ठीक है ना। इसका जो हेड है, हेड भी बढ़िया अच्छा होता है। यहाँ पर देखिए ये है इसका हार्ड डिस्क। ये हार्ड डिस्क मोटा होता है, इसका स्पीड भी बहुत अच्छा होता है। और भी तोशिबा का एक हार्ड डिस्क होता है 2 TB का, वो पतला होता है, ठीक है ना, स्लिम होता है, उसका स्पीड कम होता है। इसका भीतर पर सिंपल ड्राम होता है। और यहाँ पर देखिए 2 डिस्क है। ओके, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक और एक शेयर कर देना, चैनल को एक सब्सक्राइब कर देना।